एक दिन गांव में एक विशाल बकरा आता है। गांव वाले डर जाते हैं, लेकिन एक नन्हा लड़का हिम्मत करके बकरे की दाढ़ी पकड़ लेता है। फिर वो बकरे की पीठ पर बैठकर मेले में घूमता है। लड़का बकरे को पकौड़े खिलाता है और दोनों साथ में झूला झूलते हैं। एक दिन बकरे को छींकें आने लगती हैं, तो सब परेशान हो जाते हैं। तभी बकरे की छींक से गांव में मिठाइयों की बारिश हो जाती है। लेकिन बकरा रोने लगता है कि किसी ने फॉलो नहीं किया।